दोस्तों आखिर क्या वजह है कि अमेरिका का एक चमकता हुआ शहर आग में जल रहा है। जहां भारत जैसे देश में सर्दियां खत्म होते ही गर्मियों के सीजन में जंगल जलने लगते हैं, वहीं अमेरिका के शहर लॉस एंजलिस में सर्दियों के सीजन में जबरदस्त ठंड होने के बावजूद जंगल आग से दहक रहे हैं। एक्चुअल में इसके पीछे का कारण है अमेरिका में पिछले दिनों आया तूफान और उसकी हवाएं अमेरिका के पश्चिमी तट के बड़े और सूखे इलाके में जंगल में लगी आग को भड़काती चली गई। हवा में उड़ते अंगारों ने एक के बाद एक हजारों घरों को अपनी चपेट में ले लिया। आग ने 42 वर्ग किलोमीटर के इलाके को जलाकर राख कर दिया। और सबसे बड़ी बात यह है कि लॉस एंजलिस में कई पॉश इलाके हैं जहां के तट में कई हॉलीवुड सितारों के घर भी हैं जो पूरी तरीके से राख हो चुके हैं। बट सवाल यह है कि लॉस एंजलिस के तट में इतने नजदीक समुद्र होने के बावजूद वाइल्ड फाइटर्स इसके पानी का इस्तेमाल क्यों नहीं कर पा रहे हैं जिससे आग पर काबू पाया जा सके। कई साइंटिस्टों का कहना है कि समुद्र के पानी में नमक की मात्रा बहुत ज्यादा होती है जो कि जंगल की उर्वरक क्षमता को फ्यूचर के लिए खराब कर सकता है और आसपास के इलाकों को भी और फाइटर्स के मशीनरों को भी खराब कर सकता है। दोस्तों ऐसे नेचर स्पेस की जानकारी के लिए वेलनेचर के साथ जुड़े।